एसी ऑन करने से पहले अगर तुम खिड़की खोलते हो तो लोग तुम्हें पागल समझेंगे, लेकिन असली पागल तो वो हैं जो बिना समझे एसी चला लेते हैं। अगर तुम बंद कमरे में एसी चालू करते हो और अंदर ह्यूमिडिटी पहले से हाई हो तो एसी को ज़्यादा मेहनत करनी पड़ती है, ज़्यादा बिजली खपत होती है और कूलिंग धीमी हो जाती है। लेकिन अगर तुम 2 मिनट के लिए खिड़की खोल दो, ह्यूमिडिटी बाहर निकल जाती है, फिर एसी जब ऑन होती है तो कम टाइम में ज़्यादा कूलिंग और कम बिल आती है। साइंस और जुगाड़ का ये कॉम्बो हर कोई नहीं जानता, पर अब तुम जान गए हो। तो कमेंट में बताना तुम्हें ये बात पहले पता थी या अभी पहली बार सुनी। तो मिलते हैं 100 डेज ऑफ माइंडसेट के एपिसोड 13 में।